इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम कौन जो बालेश्वर ट्रेन दुर्घटना घटी बालेश्वर घटी भयंकर ट्रेन दुर्घटन एपर्यंत 275 जन प्राण हर 900 अधिक लोक आहत होती। यह दुर्घटना पछरे रेलवाईर इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम को कहुई। आसतु जानिबा केउ इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम यह किपरि काम करे, यह किपरि खराब होता है। ओडिशार बालेश्वर घटी भयंकर ट्रेन दुर्घटनार मुख्य कारण इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग रे एक त्रुटि बोली दर्शा जाइछि। रेलमंत्री अश्विनी वैष्णव कहते जे रेल सुरक्षा कमिशनर यह घटनार तदंत करिसेंती। इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग रे परिवर्तन हेतु यह दुर्घटना घटी। से कहते जे दुर्घटना पाई दायी लोकों को चिन्हट कर विरोध में कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण कर। बालेश्वर ट्रेन दुर्घटना पर ट्रैक को सफा करने और पुनरुद्धार पर कार्य चली। ट्रैक रे ट्रैफिक पुनरुद्धार बुधवार सकाळु आरंभ हेबो। इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग कौन? रेल सिग्नाल को नियंत्रण करने रेल इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग हेउछि एक प्रजुक्ति विद्या। यह एक सुरक्षा व्यवस्था जहाँ ट्रेन सुरक्षा निश्चिंत करने को सिग्नाल एवं स्विच मध्य ऑपरेटिंग सिस्टम को नियंत्रण करी। ए सिस्टम रेल लाइन रे सुरक्षित एवं अवरोधित चलुवा ट्रेन मध्य सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित करे। यार साहाय्य रेल प्रांगणर कार्य एपरी भाव में नियंत्रित होइछि जे यह नियंत्रित अंचल दे ट्रेन सुरक्षित यातायात को सुनिश्चित करे। अण अनलॉक होइथबा सिग्नाल सिस्टम मेकानिकल एवं इलेक्ट्रो मेकानिकल इंटरलॉकिंग ठारू आधुनिक उच्च वैषयिक सिग्नाल पर्यंत रेल सिग्नाल एक दीर्घ रास्ता अतिक्रम करिछि। इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग हेउछि एक संकेत प्रणाली जहाँ पूर्व व्यवहृत इलेक्ट्रो मेकानिकल किंबा पैनल इंटरलॉकिंग उपरे अनेक सुविधा अछि। यहाँ पूर्व रेल सिग्नाल एवं इंटरलॉकिंग रे यांत्रिक उपादान गुड़िक व्यवहृत होउतला जेपरिक रेल स्विच लॉक एवं सिग्नाल मेकानिज्म। यह परिवर्ते रेलवाई इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग कंप्यूटर सॉफ्टवेयर आधारित सिस्टम व्यवहार करे जो ऑपरेशन कमांड स्विच एवं सिग्नाल अवस्था चलाइबा इलेक्ट्रोनिक निर्देश दि जाइछि। इस सिस्टम रे मानव त्रुटि बहुत कम परिसर अच्छे सुरक्षित भाव में ट्रेन कार्य को नियंत्रण करने प्रस्तुत करा जाइछि। रेल इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग व्यवहार रेल निरापत्ता रे उल्लेखनीय उन्नति आनिछि एवं ट्रेन चलाचल रे अधिक सुविधा होइछि। रेलवाईर इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग किपरि काम करे? रेलवाईर वैद्युतिक आंतरिकता हेउछि एक व्यवस्था जहाँकि रेल ट्रैक रे ट्रेन निरापत्ता एवं सुगम गति जोगाइबा पई व्यवहृत हुए। यह एक इंजीनियरिंग सिस्टम जो ट्रेन मध्य स्थानांतरण इलेक्ट्रोनिक एवं कंप्यूटर नेटवर्क व्यवहार कर नियंत्रित होता है। जितेबाला एक ट्रेन रेल नेटवर्क रे गति करे यह एक इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम द्वारा सेंसर तालीम देछि। ए सेंसर गुड़िक ट्रेन स्थिति गति एवं अन्य सूचना माप करिथाय एवं एही सूचना को सिग्नालिंग सिस्टम को पठाई थाए। तापर सिग्नाल सिस्टम से ट्रेन पाई उपयुक्त संकेत देता है। ट्रेन गति ह्रास एवं अन्य सेंसर को नियंत्रित करे। यह प्रक्रिया क्रमागत भाव में घटे जो ट्रेन द्वारा उपयुक्त संकेत ग्रहण कराए जो द्वारा सुरक्षा सुनिश्चित हुए। ए प्रक्रिया रे व्यवहृत टेक्नोलोजी गुड़िकरे माइक्रो प्रोसेसर सेंसर इंटरफेस मॉड्यूल नेटवर्क संयोग एवं सफलतार सहित परीक्षित आलगोरिदम अंतर्भुक्त। इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम किपरि खराब हैला? साधारणतः सिस्टम रे त्रुटि थिले सिग्नाल लाल हो जाए कारण इलेक्ट्रोनिक सिग्नाल इंटरलॉकिंग हेउछि एक विफल निरापद यंत्र। समस्या बाह्य होई पारे जेपरिक होम त्रुटि इत्यादि। ए परिप्रेक्षी रे पॉइंट साधारण लाइन रे सेट हेबा उचित एवं लूप लाइन नुहे। बिंदुटी लूप लाइन रे सेट होइथिला एहा एपरि किछि जहा मानव त्रुटि बिना होई परिबो नाही। लेवल क्रॉसिंग गेट संबंध में समान अंचल किछि निर्माण कार्य चलिथिला जदि कोनोसी केबल जोगाण रे त्रुटि थाए तेबे याको जांच करिबा आवश्यक। जदि बिंदु विपरीत दिगरे थिला तेबे यह केउठारे रहिबा उचित यह अनुसंधान करा जिबा उचित।
बाहनागा बजार रेलवे स्टेशन को इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम सहित सजा जाइतला। रेल तथ्य यह प्रकाश करिछि पैनल इंटरलॉकिंग, रूट रिले इंटरलॉकिंग, इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग सहित एकाधिक आस्पेक्ट कलर लाइट सिग्नाल सहित बीजी रूट्र 6506 स्टेशन मध्यरु 6396 प्रदान करा जाइछि। रिपोर्ट NK न्यूज ओडिशा।